किड्स, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब बढ़िया होंगे। आज हम सीखने वाले हैं हिंदी कविता बारिश आई छम छम छम। तो चलो सीखते हैं। तो सीखने से पहले जल्दी से जल्दी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि आप बाद में भूल जाते हैं। तो चलो सीखते हैं। बारिश आई छम छम छम, लेकर छाता निकले हम। पैर फिसल गया गिर गए हम, नीचे छाता ऊपर हम। बारिश आई छम छम छम, लेकर छाता निकले हम। पैर फिसल गया गिर गए हम, नीचे छाता ऊपर हम। बारिश आई छम छम छम, लेकर छाता निकले हम। पैर फिसल गया गिर गए हम, नीचे छाता ऊपर हम। बारिश आई छम छम छम, लेकर छाता निकले हम। पैर फिसल गया गिर गए हम, नीचे छाता ऊपर हम। बारिश आई छम छम छम, लेकर छाता निकले हम। पैर फिसल गया गिर गए हम, नीचे छाता ऊपर हम। बारिश आई छम छम छम, लेकर छाता निकले हम। पैर फिसल गया गिर गए हम, नीचे छाता ऊपर हम। बारिश आई छम छम छम, लेकर छाता निकले हम। पैर फिसल गया गिर गए हम, नीचे छाता ऊपर हम। बारिश आई छम छम छम, लेकर छाता निकले हम। पैर फिसल गया गिर गए हम, नीचे छाता ऊपर हम। बारिश आई छम छम छम, लेकर छाता निकले हम। पैर फिसल गया गिर गए हम, नीचे छाता ऊपर हम। बारिश आई छम छम छम, लेकर छाता निकले हम। पैर फिसल गया गिर गए हम, नीचे छाता ऊपर हम। बारिश आई छम छम छम, लेकर छाता निकले हम। पैर फिसल गया गिर गए हम, नीचे छाता ऊपर हम। बारिश आई छम छम छम, लेकर छाता निकले हम। पैर फिसल गया गिर गए हम, नीचे छाता ऊपर हम।